रात का सन्नाटा था। कमरे में सिर्फ चांदनी की हल्की रोशनी आ रही थी, जो खिड़की के शीशे से होकर दीवारों पर नर्म छायाएं बना रही थी। हवा में एक अजीब सी खामोशी थी, जैसे पूरी दुनिया रुक गई हो। विराज ने आरव के होंठों को एक ठहरे हुए गहरे एहसास के साथ चूमा। उस स्पर्श में जल्दबाजी नहीं थी, बस एक पुराना दर्द और लंबे समय से दबा अपनापन था। ये वो पल था जिसका इंतजार दोनों ने बरसों किया था, लेकिन कभी कहने की हिम्मत नहीं जुटा पाए थे। आरव की सांस रुक गई, फिर धीरे धीरे उसने जवाब दिया। उसके हाथ विराज के कंधों पर आ गए, जैसे किसी सहारे को कसकर पकड़ना हो। उसकी उंगलियां कांप रही थीं, लेकिन इस बार डर से नहीं, बल्कि एक गहरी राहत से, जैसे आखिरकार उसे वो मिल गया हो जिसकी तलाश में वो भटकता रहा था। हर स्पर्श में भरोसा था, हर कदम में एक सवाल और हर जवाब में हामी। विराज सिर्फ जिस्म के करीब नहीं था, बल्कि उसकी घबराहट, उसके डर और उसकी चाहत सब कुछ समझ रहा था। आरव की आंखों में वो सब कुछ दिख रहा था जो वो कभी कह नहीं पाया था। डर था, लेकिन उससे कहीं ज्यादा एक गहरी चाहत थी कि कोई उसे पूरी तरह समझ ले। उसकी आंखों में बचपन से लेकर अब तक के सारे दुख, सारी तन्हाई साफ दिख रही थी। आरव बिस्तर पर उसकी ओर सिमट आया। उसकी धड़कनें तेज थीं, पर इस बार डर से ज्यादा अपनापन था। कमरे की दीवारें जैसे गवाह बन रही थीं इस पल की, जब दो दिल आखिरकार एक हो रहे थे। उसने बिना कुछ कहे खुद को विराज के हवाले कर दिया, पूरी तरह, जैसे कह रहा हो कि अब वो थक गया है छुपने से, भागने से। अब वो सिर्फ महसूस करना चाहता था कि कैसा लगता है जब कोई तुम्हें पूरी तरह कबूल कर ले। विराज के हाथों में एक अजीब कंपन था, जैसे वो किसी बहुत कीमती चीज को संभाल रहा हो। उसकी आंखों में आंसू आ गए थे, लेकिन ये खुशी के आंसू थे। बरसों से जो ख्वाब वो देखता आया था, आज वो हकीकत बन रहा था। मैं यहीं हूं तुम्हारे साथ, विराज ने धीमी आवाज में कहा। उसकी आवाज में न हुक्म था, न जोर, बस यकीन। एक ऐसा यकीन जो आरव के दिल की हर परत तक पहुंच गया था। आरव ने अपना सिर उसके सीने पर रख दिया। वहां उसे विराज के दिल की धड़कन सुनाई दी, जो उसकी अपनी धड़कन के साथ ताल मिला रही थी। यह आवाज उसके लिए किसी संगीत से कम नहीं थी। कुछ पल ऐसे थे जिन्हें शब्दों में बांधना मुश्किल था। कमरे में बस सांसों की आवाज थी और दो दिलों की धड़कनें जो एक दूसरे के साथ ताल मिला रही थीं। आरव को लगा जैसे पहली बार उसे कोई जगह मिली है जहां वो बिल्कुल अपना है, जहां उसे कुछ छुपाना नहीं है, कुछ साबित नहीं करना है। यहां वो सिर्फ आरव था, न कोई मास्क, न कोई दीवार। विराज ने आरव को सीने से लगाए रखा, जैसे डर हो कि छोड़ा तो वो फिर कहीं खो ना जाए। उसकी उंगलियां आरव के बालों में फिर रही थीं, बहुत प्यार से। हर स्पर्श में एक वादा था, एक यकीन कि अब कुछ भी हो वो उसे अकेला नहीं छोड़ेगा। आरव की आंखों में हल्के आंसू थे, लेकिन चेहरे पर शांति, जैसे बरसों का बोझ उतर गया हो। उसके चेहरे पर वो सुकून था जो बचपन के बाद शायद पहली बार आया था। तुम्हें खोने का डर मुझे हमेशा रहा है, विराज ने कहा। उसकी आवाज में एक कंपन था, लेकिन आज लगता है जैसे सब अधूरापन खत्म हो गया है। उसने आरव का चेहरा अपने हाथों में लिया। तुम जानते हो ना कि तुम मेरे लिए क्या मायने रखते हो। तुम मेरी जिंदगी हो, मेरी सांस हो। आरव ने उसकी आंखों में देखा। उन आंखों में प्यार था, डर था और एक गहरी बेचैनी भी। मैं हमेशा तुम्हारा था विराज, और रहूंगा, हालात चाहे जैसे भी हों। उसकी आवाज में पक्का यकीन था। विराज की आंखों में राहत आई। उसने आरव को और कसकर पकड़ा। दोनों को लगा जैसे वो एक लंबी यात्रा के बाद घर पहुंचे हैं। एक ऐसा घर जो सिर्फ उन दोनों का है, जहां कोई और नहीं आ सकता, जहां सिर्फ उनका प्यार है। धीरे धीरे आरव की पलकें भारी होने लगीं। विराज की बाहों में उसे एक अजीब सुकून मिल रहा था, जैसे बचपन में मां की गोद में सोना हो। वो विराज के सीने पर सिर रखकर सो गया। उसकी सांसें अब शांत और गहरी थीं। उसके चेहरे पर एक मासूमियत आ गई थी, जैसे सारे गम धुल गए हों। विराज उसे देखता रहा। आरव का चेहरा नींद में बिल्कुल शांत था। कोई परेशानी नहीं, कोई डर नहीं, सिर्फ सुकून। विराज के दिल में एक अजीब खुशी थी, लेकिन साथ ही एक डर भी, जैसे ये सब कुछ एक सपना हो और कहीं टूट न जाए। उसने आरव के माथे पर हल्का सा चूमा। मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, उसने फुसफुसा कर कहा। आरव सो रहा था, लेकिन शायद कहीं ना कहीं उसे ये बात सुनाई दी। उसके होठों पर हल्की सी मुस्कान आई। विराज की आंखों में अब भी नींद नहीं थी। वो बस आरव को देखता रहा, उसके माथे को चूमता रहा। कभी उसके बालों में अपनी उंगलियां फेरता, कभी उसके गालों को हल्के से छूता।
इस अंतरंग पल में उसे लगा जैसे जिंदगी में पहली बार कुछ सही हुआ हो। आरव की मासूमियत, उसका भरोसा, सब कुछ विराज के दिल को छू रहा था। वो सोच रहा था कि काश ये पल हमेशा के लिए रुक जाए, काश वक्त यहीं थम जाए और वे दोनों इसी तरह हमेशा साथ रह सकें।